الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفل منعه الجمود ولا يؤتيه العطاء والجود إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا وهو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام لتراب مقدمهم فداء ولعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه وأتباعه وشيعته والمستشرين بين يديه السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم لعنه ولا ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم لعن الإصابة التي جاهدت حسين وشايعت وضايعت وتابعت على قدره اللهم لعنهم جميعا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله ولا يعلم تأويله إلا الله وراسخون في العلم الدرود برد محمد وآل محمد آیت کی زیر میں چل رہی تھی اور آپ کی خدمت میں گفتگو یہاں تک پہنچی کہ آیات متشابہ کہ جس کا ظاہری معنی کسی کو معلوم نہیں لا یعلم تاویلہ جس کی تاویل کو کوئی نہیں جانتا الا اللہ سوائے خدا کے اور وراسخون فی العلم کے مفسرین میں ایک شدید اختلاف ہے کہ راسخون فی العلم آیا یہاں سے ایک نیا سینٹنس نیا جملہ شروع ہوتا ہے تو معنی کیا ہو جائے گا معنی یہ ہو جائے گا کہ آیات متشابہ کی تاویل کو کوئی نہیں جانتا ہے سوائے خدا کے بس یہاں پہ سٹاپ ہو جائے گا کہ تمام جو غیر اشیاء ہیں وہ یہی معنی بیان کرتے ہیں لیکن شیعہ مفسرین میں بھی اختلاف ہے اور یہ اختلاف شیعہ مفسرین میں بھی ہے لیکن آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کر دوں کہ شیعہ مفسرین میں تفسیر کے اعتبار سے اختلاف ضرور ہے کہ راسخون فی العلم آیا قرآن کی اس ترتیب کے اعتبار سے اللہ کے ساتھ متصل ہے اللہ کے ساتھ ملا ہوا ہے یہ لفظ یعنی اللہ جانتا ہے اور راسخون فی العلم جانتے ہیں یہ ایک اختلاف ضرور ہے
लेकिन तमाम शियों का इत्तेफाक है इस बात के, इस बात पर तमाम शियों का इत्तेफाक है, चाहे मुफस्सिर हो चाहे गैर मुफस्सिर हो, कि रासिखूना फिल इल्म कौन है? रासिखूना फिल इल्म फकत और फकत मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। आमतौर पर मुखालिफीन ने रासिखूना फिल इल्म पर गुफ्तगू नहीं की है कि रासिखूना फिल इल्म कौन है, इस पर गुफ्तगू नहीं की उन्होंने। और बात इस तरह, अब सारे तफसीर को मुकम्मल करनी है तो इस तरह उन्होंने बयान किया कि रासिखूना फिल इल्म यकूलूना आमन्ना बे कुल्लु मिन इंद रब्बिना, कि जो रासिखूना फिल इल्म है वो आयात मुतशाबिह के बारे में, तवज्जो कीजिएगा, जो रासिखूना फिल इल्म है वो आयात मुतशाबिह के बारे में ईमान रखते हैं और ये कहते हैं कि सब का सब अल्लाह की तरफ से है। वमा यज़्ज़करू इल्ला उलुल अल्बाब। अब ये इस आयत का, इस ये जो आयत का टुकड़ा है कि सिवाय साहिबाने अक्ल और शऊर के कोई भी नहीं समझ सकता, कोई भी जो है वो हिदायत याफ्ता नहीं है। बस तवज्जो कीजिएगा, ये एक बड़ा मसला है कि रासिखूना फिल इल्म को आयत में कहाँ अटैच करना है। आया रासिखूना फिल इल्म एक मुस्तकिल जुमला है, रासिखूना फिल इल्म एक मुस्तकिल जुमला है। अगर मुस्तकिल जुमला है तो माना क्या होगा कि रासिखूना फिल इल्म ये कहते हैं कि हम ईमान रखते हैं, आमन्ना बे इन आयत मुतशाबे। अभी कुरान की आयत में नहीं, आयत मुतशाबे मैं उनकी जबान में गुफ्तगू कर रहा हूँ कि हम आयत मुतशाबे पर ईमान रखते हैं और जो कुछ अल्लाह की और जो कुछ भी है वो अल्लाह की तरफ से है। तो जो फरमाया आपने, बस ये माना है कि हम रासिखूना को डिस्कनेक्ट कर दे पहले की आयत से, पहले की आयत से डिस्कनेक्ट कर दें और यूं माना करें कि आयत कुरानी दो किस्म की हैं, मुहकम है मुतशाबे है, मुहकम है मुतशाबे है। मुतशाबे को जिनके कुलूब में जैग है, कची है, वो तावील की गरज से, फितने की गरज से उन आयत मुतशाबे पर अमल करते हैं, और जबकि आयात मुतशाबे की तावील को कोई नहीं जानता सिवाय अल्लाह के, ये एक माना, या अल्लाह के और रासिखूना फिल इल्म के कोई भी तावील कुरान नहीं जानता। तवज्जो फरमा आपने, मैंने आपकी खिदमत में गुज़िश्ता गुफ्तगू में जो कल की और उससे पहले की जो हमारी गुफ्तगू थी, अगर इंशाल्लाह आप लोग के ज़हन शरीफ में हमारी गुफ्तगू मौजूद हो, तो हमने कुरान की आयात से ये बात बयान की कि रासिखूना फिल इल्म का ताल्लुक पहले की आयत से है, यानी ला यालमु तावीलहु इल्लल्लाह रासिखूना फिल इल्म, कि अल्लाह जानता है तावील कुरान को और रासिखूना फिल इल्म जानते हैं तावील कुरान को। क्यों? इसलिए कि आपकी खिदमत में अर्ज किया कि कुरान के दो जहत है, कुरान के दो एंगल है, कुरान के दो डायमेंशन है, कुरान की दो हैसियतें हैं। एक आम मोमिनीन के लिए है कुरान, कि जिससे क्या करना है, ये मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, तिलावत करनी है, मुहकम आयात से इस्तेफादा करना है, तबर्रुक हासिल करना है। अब बाज़ लोग कहते हैं कि खाली कुरान पढ़ने का कोई फायदा नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। आपकी खिदमत में अर्ज किया कि रावी ने सवाल किया, यत्ता रसूलुल्लाह मैं हाफिज़े कुरान हूँ, अगर मैं कुरान की तिलावत करना चाहूँ तो किस तरह कुरान की तिलावत करूँ? तो इमाम इरशाद फरमाते देख कर तिलावत करो, यानी गोया इमाम इस मतलब की तरफ इशारा करना चाहते हैं कि खुद ये वही ये मुंजल जो नाजिल शुदा अल्फाज है खुदावंद मुताल की जानिब से, खुद इसकी बरकतें हैं, खुद इसका फायदा है। अगर जो इमाम मासूम ने नहीं बयान किया, और तवज्जो कीजिएगा, ये जो आयत का टुकड़ा है
हमें उस मंजिल पर होना चाहिए कि यकुलू नबे यकुलू आमन नबे, हमारा ईमान होना चाहिए जो कुरान कहते हैं हमारी अकल में बात आए या ना आए, जो आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम बयान करते हैं चाहे हमारे फिक्र में हमारे अकल में वो बात बैठ रही हो या ना बैठ रही हो। हमारा बच्चा और जवान, मैं हमेशा ये बात कहता हूँ, हमारा बच्चा और जवान प्रैक्टिस करे, इस बात की प्रैक्टिस करे कि हमें ताबुद और तस्लीम, ताबुद और तस्लीम किसे कहते हैं, ताबुद और तस्लीम यानी बात हमारी अकल में नहीं आ रही है, बात हमें समझ नहीं आ रही है, बात हमारी छोटी सी अकल में नहीं बैठ रही है, लेकिन इमाम ने ये बात कह दी तो कोई ना कोई फायदा होगा, कोई ना कोई असर होगा, कोई ना कोई उसकी तासीर होगी, कोई ना कोई उसका फायदा होगा। तवज्जो फरमाना आपने, बस जैसा मैंने आपकी खिदमत में चंद मिसालें दी थी कि मसलन गिरिए के बारे में, अगरचे इसका फलसफा बहुत वाज़े है, इसका फलसफा बहुत वाज़े है कि गिरिया मुमकिन है पास लोगों के लिए हजम ना हो कि रोने का क्या फायदा हो सकता है, लेकिन आयमा ने कहीं फलसफा नहीं बयान किया। तवज्जो कीजिएगा, मुझे एक ज़ईफ से ज़ईफ रिवायत बता दें जहाँ पर इमाम ने रोने का कोई फलसफा बयान किया हो, रोने का क्या फलसफा बयान किया हो, बल्कि बरक्स तवज्जो कीजिएगा, फलसफा क्या होता है, फलसफा ये होता है कि ये काम करेंगे तो ये फायदा मिलेगा, ये काम करेंगे तो ये फायदा मिलेगा, ये हो गया फलसफा, एक हद तक मैं माना कर रहा हूँ ये हो गया फायदा, जबकि रिवायतों से जो बात समझ में आती है वो बरक्स है। यानी क्या मतलब, यानी तुम मोहब्बत करते हो तो रो, तुम हमारा हक अदा करना चाहते हो तो रो। तवज्जो फरमाने, या ऐसा नहीं कि रोने के बाद कुछ हासिल होगा कि होगा, क्यों नहीं होगा, रिवायतों में मौजूद है तुम्हारे गुनाह ने कबीरा और सगीरा माफ कर दिए जाएंगे, छोटा और बड़ा गुनाह माफ कर दिया जाएगा। तो तवज्जो कीजिएगा मेरे बच्चा और जवान, मैंने कहा आपकी खिदमत में यहाँ पर फलसफा बहुत वाज़े है, बहुत वाज़े है, अगर कोई मौला हुसैन को अगर समझना चाहता है, मौला हुसैन की मजलिस हो, जिक्र हुसैन हो, अज़ादारी सैयदुश्शोहदा हो, गिरिया पर सैयदुश्शोहदा हो, उसका असर वो अपने नफ्स में एहसास करता है, महसूस करता है इस असर को। बस उसके लिए ज़रूरी है कि इंसान अपने शऊर को जिंदा रखे, मुतवज्जे हो कि इस रोने का क्या फ़ायदा हमें मिल रहा है, हमारे दिल की सफ़ा, हमारे कल्ब की सफ़ा, हमारे दिल की ताजगी, हमारे दिल की पाकिजगी का सबब बनता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का जिक्र, मोहम्मद व आले मोहम्मद की मजलिस, मोहम्मद व आले मोहम्मद पर गिरिया और बिलखसूस सैयदुश्शोहदा सलामुल्लाह पर गिरिया। जो मैंने पहले भी आपकी खिदमत में एक मर्तबा शायद आपकी खिदमत में बयान किया था या किसी और मौके पर बयान किया था कि तवज्जो कीजिएगा, याद रखिएगा, ये जो बाज़ लोग मखलूत कर देते हैं इस बात को कि मौला हुसैन के कयाम का मकसद एक्स वाई ज़ेड जो भी है उसको मैन्यूपुलेट करते हैं असरदारी के साथ, तो मैंने शायद यहीं पर यह बात कही थी कि कोई इर्तिबात नहीं है, कोई ताल्लुक नहीं है कि आज़ादारी सैयदुश्शोहदा और ज़ाहिर इमाम हुसैन किसी न किसी गरज से तो घर से निकले थे, मदीने से निकले थे, जो भी बयान किया जाए और वो भी बहरहाल एक हद तक हमने बयान किया था। तो तवज्जो कीजिएगा कि एक बात बहुत ज़रूरी है मेरे बच्चे में अपने बच्चों और जवानों को, पहले देखें मेरा बच्चा और जवान अहले मुताला बने, किताबों का मुताला करें, किताबों का मुताला करें और कोशिश करें कि कदीम उलमा की किताबों का ज़रूर मुताला करें, रिवायात का ज़रूर मुताला करें, मसलन कामिलुल ज़ियारात, कामिलुल ज़ियारात का मुताला करें, और अगर कामिलुल ज़ियारात ख़ास तौर पर ज़ियारत और गिरिए से मुताले एक ख़ास मौजू बन जाएगा, लेकिन अगर हम बाकी रिवायतों में अगर हम देखें तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक कुदमा, कुदमा तवज्जो कीजिएगा, ये जो उलमा है कुदमा है जिसका आगाज कहाँ से है, शेख तूसी और शेख सदूक से है, शेख तूसी और शेख सदूक, याद रखिएगा इज्तिहाद में जो फुकहा की इम्पोर्टेंट नजर होती है वो कौन से उलमा होते हैं, वो कदीम उलमा होते हैं, हत्ता अल्लामा हिल्ली कदीम में नहीं आते हैं, हत्ता शहीद अव्वल शहीद सानी कुदमा में नहीं आते हैं। लिहाजा अगर मकसद इमाम हुसैन पर अगर कोई मुताला करना है तो
तो फिर ये देखिए कि कुदमा ने क्या बात कही है। रिवायात एक तरफ, तवज्जो कीजिएगा, ऐसा नहीं कि कदीम उलमा या उलमा का कोई असर नहीं है। मैं आपकी खिदमत में एक मुद्दा बयान कर दूं कि हमेशा एक बात कही मैंने, कुरान और सुन्नत, कुरान और सुन्नत, कुरान और सुन्नत, कुरान और अहले बैत। यहां पर एक मुद्दा और इजाफा कर दें कि ये मेरा और आपका काम नहीं है, या कम से कम दुश्वार है कि तवज्जो कीजिएगा। इसके लिए बड़ी तहकीक की जरूरत है, बड़ी रिसर्च की जरूरत है, बहुत ज्यादा मुताला की जरूरत है। कि जब याद रखिएगा, जो शेर सदू का दौर था, शेर तूसी का दौर था, शेर की आपको बेकुरैनी का दौर था, और दूसरे हमारे बुजुर्ग को कहा का जो दौर था, चूंकि आयमा के दौर से उनका जमाना नजदीक था, तो जिस तरह आज मिसाल के तौर पर अगर जिस तरह इंडो पाक की अपनी एक इंडोपाक का अपना कल्चर है, इंडोपाक का एक कल्चर है, अब जो हमारे बुजुर्ग अफराद हैं, जो बुजुर्ग अफराद हैं, आप किसे इंडोपाक का कल्चर पूछेंगे, कदीम कल्चर पूछेंगे, तो बुजुर्ग अफराद से पूछेंगे। क्यों? इसलिए कि वो ज्यादा आशना है, वो ज्यादा करीब थे उस कल्चर से। तो इस्लाम का भी एक कल्चर है, इस्लाम का भी एक उर्फ है, इस्लाम का भी एक इतिकाज है, इस्लाम का भी एक जो सीना बसीना, जिसको हम कहते हैं सीना बसीना मुंतबिल होना। लिहाजा अगर सारे के सारे, ऐसा नहीं कि शेख सदूक ने एक बात कह दी, नहीं, उसका कोई एतबार नहीं। हाँ, शेख सदूक कोई एतबार नहीं से बोला, मैं सिर्फ और सिर्फ आपकी खिदमत में एक इश्तिहार का सिर्फ एक नुक्ता बयान करना चाह रहा हूँ। शेख सदूक ने फकत एक बात कह दी, जबकि उसके मद्दे मुकाबले किसी और आलिम ने यह बात नहीं कही, तो उसका कोई एतबार नहीं। शेख तूसी ने एक बात की, हाँ, हदीस की कुरान की रोशनी में है, आमन्ना वसल्लम ना, लेकिन वो किस वजह से आमन्ना वसल्लम ना? शेख सदूक की वजह से नहीं, शेख तूसी की वजह से नहीं, वो कुरान और सुन्नत की वजह से। लेकिन बात होकर अगर सारे के सारे कदीम उलमा एक बात कहते आए और हमें हत्ता कुरान और सुन्नत में उसका कोई इशारा ना मिल रहा हो, उसका कोई नमूना ना मिल रहा हो, तो फकीर यहाँ पर मजबूर हो जाता है, उसको यकीन हासिल हो जाता है कि शेख सदूक, शेख तूसी, शेख कुलैनी और ये सारे के सारे कदीम उलमा, जिसमें सैयद मुर्तजा और बाकी सारे के सारे कदीम उलमा हैं, इन्होंने अपनी जानिब से ये नहीं कही, हतमन इन्होंने आयमाए अथार अलैहिस्सलाम से ये मतलब लिया हुआ है। लिहाजा मकसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, आप कदीम उलमा के अगर लिटरेचर पढ़े कि कदीम उलमा ने क्या कलम उठाया है, मैं नहीं छेड़ना चाहता हूँ कि कदीम उलमा ने क्या इस सिलसिले में बातें कही है, मैं नहीं पढ़ना चाहता इस मौजू पर फिलहाल, कभी मौका मिला तो शायद मुमकिन है बयान कर दूं, अगर जरूरत हुई तो बयान कर दूंगा, लेकिन बहरहाल फिलहाल इस मौजू पर मैं नहीं बयान करना चाहता हूं कि मकसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। लेकिन एक बात याद रखिएगा, ये भी मैनिपुलेशन है कि मकसद इमाम हुसैन और आजाद अली इमाम हुसैन को मिलाने की कोशिश की जाती है। नहीं, वो मौला हुसैन का काम था, आजाद अली हमारा काम है। ये तो अलग अलग वाज़े फर्क है ये दो चीज़ों के दरमियान में। अगर मिसाल के तौर पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर अगर कोई वही आ रही है, अहकामात दीन से मुताल्लिक कोई वही आ रही है, तो उसकी कैफियत क्या थी, उसका अंदाज क्या था, वो उनका फेल है, वो उनका काम है। मेरी जिम्मेदारी क्या है कि रसूल ने क्या फरमाया, मुझे किस तरह नमाज पढ़नी है, मुझे किस तरह इबादत अंजाम देनी है, अब रसूल के ऊपर वही किस तरह हुई, जिब्राइल किस तरह आते थे, रसूल की क्या कैफियत होती थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तारीखी बहस हो सकती है। लेकिन याद रखिएगा, एक हदीस है कि कभी मौका मिला, शायद मुमकिन है किसी सिलसिले मजलिस में इस नुक्ते को बयान करो अपने बच्चों और जवानों के लिए। याद रखिएगा, वो चीजों से इंसान, उन चीजों से परहेज करे, उन चीजों से परहेज करे जो हमारे लिए जिसका कोई फायदा नहीं है, उन सवालात से भी परहेज करें। याद रखिएगा, सीखने के लिए बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें हैं सीखने के लिए। कुरान में हमने क्या तदब्बुर कर लिया, नहजुल बलागा में तदब्बुर कर लिया, तौहीद के खुतबे हमने पढ़ लिए, अखलाकी रिवायात हमने पढ़ ली, इमाम हुज्जत इमाम असर व ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ, ज़ाहिरन रावी है, तवज्जो कीजिएगा, ज़ाहिरन रावी अहमद बिन इसहाक। अजीब है ये रिवायत, सिर्फ एक जुमला बयान करना चाहता हूँ सिर्फ और सिर्फ अपने बच्चों और जवानों के लिए, वक्त को जाया ना करें। अब दो किस्म के बच्चे और जवान हैं, एक वो बच्चा और जवान जो कॉलेज यूनिवर्सिटी और स्कूल जाने वाला है, एक वो बच्चा और जवान मुमकिन है कोई सुन रहा हो जो हौज़े इल्मिया का बच्चा और जवान हो। दोनों के लिए अगर कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाने वाला जवान है, उसके पास ज़ाहिर है दीन हासिल करने की इतनी फुर्सत नहीं है, लिहाजा जो थोड़ा बहुत वक्त हासिल हो जाए तो यूट्यूब पर टाइम ना गुजारे, फेसबुक पे टाइम ना गुजारे, व्हाट्सएप पे टाइम ना गुजारे, जो उसके पास मौजूद थोड़ा सा वक्त मौजूद है, जाइए और तालीमात आले मोहम्मद को हासिल करें। और अगर कोई हौजे में पढ़ने वाला है तो हौजे में पढ़ने वाले के लिए तो तकरीबन जो है वो
हराम अखलाकी है उनके लिए यूट्यूब पे बैठना, फेसबुक पे बैठना और इन तमाम मकामात पर वक्त का ज़िया करना, इसलिए कि हौसले इतने हमें पढ़ने वाले के पास इतना इतनी फुर्सत ही नहीं होनी चाहिए। उसको सिर्फ और सिर्फ किताबें जो हौसले की किताबें हैं सिर्फ और सिर्फ उसी में टाइम गुजारना चाहिए। हमारे बुजुर्गान ने किस तरह मेहनत की है, हमारे उलमा ने किस तरह वक्त लगाया है। उलूम आले मोहम्मद कोई खेल तो नहीं है, कुरान की आयात कोई मजाक तो नहीं है, रिवायात आले मोहम्मद कोई शोखी तो नहीं है कि चलते फिरते जो थोड़ा बहुत जिस तरह हम दीन ले रहे होते हैं किस तरह लेते हैं, कभी ये फेसबुक पे सुन लिया, कभी ये यूट्यूब पे सुन लिया, यही हमारा कुल दीन है। तवज्जो फरमाए, लिहाजा अपने औकात की हिफाजत करें, अब तवज्जो करें। इमाम से सवाल कितना बेसिक सवाल है, आज अशरे के अशरे माजरत के साथ मैं माजरत चाह रहा हूँ, शायद अशरे का टॉपिक होता है ये उनवान कि इसहाक बिन अम्मार सहना का इश्तबा ना करो। इमाम से सवाल क्या किया, इमाम ने सवाल किया मौला ये बताइए आपकी गैबत का फलसफा क्या है। इमाम ने कहा, इमाम ने जवाब किया था, इमाम ने जवाब क्या दिया, इमाम ने जवाब दिया वो सवाल ना करो जो तुम्हारे फायदे में ना हो, वो सवाल ना करो जो तुम्हारे, ये रिवायत है मेरे अल्फाज नहीं है, ये रिवायत का जुमला है, तुम्हें क्या इससे गरज है, फलसफा क्या है, तुम अपनी जिम्मेदारी देखो, तुम्हारी जिम्मेदारी क्या है, तुम्हारी जिम्मेदारी है शरीयत पे अमल करना, फिर है आले मोहम्मद पर अमल करना। गैबत के सिलसिले में जो हमने रिवायत बयान की है, गैबत नुमानी का उर्दू में तर्जुमा हो चुका है, गैबत शेख तूसी का उर्दू में तर्जुमा हो चुका है, जमाल मुंतज़िर का उर्दू में तर्जुमा हो चुका है, पढ़े हमारा बच्चा और जवान, हम किन चक्करों में लग गए, कभी वो क्लिप सुने, कभी वो क्लिप सुने, कभी यूट्यूब पे ये सुने, कभी वो सुने, इतना इंसान को मोमिन को काहिल नहीं होना चाहिए। ले असल मरकज से तवज्जो कीजिएगा, असल मरकज से दीन ले। असल मरकज क्या है ये याद रखिएगा मेरा बच्चा और जवान, असल मरकज है किताब। ये आप लोग सेकेंड हैंड ले रहे हैं, जो मेंबर से ले रहे हैं ना ये सेकेंड हैंड है, यहाँ पे मुमकिन है कुछ मैनिपुलेशन हो जाए, मुमकिन है बयान करने वाला मासूम तो नहीं है ना, चाहे कितना ही काबिल भरोसा क्यों ना हो, और हमारे पास इतना टाइम भी नहीं है कि हम जाके डबल चेक करें, है टाइम नहीं है टाइम, दीन के साथ हम खुदा के लिए, दीन क्या है, दीन क्या है, दीन को समझे। बस आपकी खिदमत में अर्ज किया कि तवज्जो कीजिएगा, बस कुरान ये बयान कर रहा है, क्या बयान कर रहा है, आपकी खिदमत में अर्ज किया कि दो किस्म की आयात है, आयात मुहकमात और आयात मुतशाबे, और आपकी खिदमत में अर्ज किया रासिखून फिल इल्म, कुरान के दो डायमेंशन है, कुरान की दो हैसियत है, कुरान की दो जिहत है, एक हमारे और आपके लिए, हमारे और आप यानी रासिखून फिल इल्म से हटकर जो भी है उनके लिए कुरान का एक हिस्सा है, वो क्या है, आयात मुहकमात को पर अमल करें, कुरान की तिलावत हासिल करें, तबर्रुक, मैं इस पर आपकी खिदमत में अर्ज करना चाह रहा था, तबर्रुक इससे हासिल करना, तबर्रुक, मैं कल एक आपकी खिदमत में एक जुमला अर्ज किया था, हम मादियात में ना जाएं, जब आले मोहम्मद ने कह दिया हम उस पर अमल करें, जो आले मोहम्मद ने कह दिया उस पर अमल करें, चाहे हमारी छोटी सी अक्ल में ये बात ना आ रही हो। सही, मैंने बहुत सारी मिसालें पहले भी कभी बयान की है, मैं उन मिसालों को दोबारा तकरार नहीं करना चाहता हूँ, कुछ मिसालें आज फिर भी मैंने तकरार बयान कर दी, हमें अगर समझ में नहीं आ रही है, जिनमें से एक स्लोगन जो इमाम मासूम का तारीफ करता है ये इंपॉर्टेंट है, वो भी हमें समझ में नहीं आया तो उसमें भी हमने अपनी ताबील कर दी। देखिए ये है वो ताबीलात कि जिसको कुरान ताबीलात करने से मना करता है कि मता जकर तहू, इब्ने शबीब की रिवायत इमाम रज़ा अलैहि सलातो व सलाम से, मता जकर तहू, जब तुम्हें याद हुसैन आए तो कहो या लैतनी कुंतु माहुम फफूज फौजन अज़ीमा। इसका मतलब हमें समझ में नहीं आया तो क्या फायदा, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मता जिक्र तो जब याद हुसैन आए ना, जब नाम हुसैन आए, लेकिन हमने नहीं कहा, लेकिन आदत बनाए, जब नाम हुसैन आए तो आप क्या कहें, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं ये कहो अपनी ज़बान से अदा करो या लैतनी कुंतु माहुम फ़ौ या लैतनी कुंतु माहुम फ़ौज फ़ौजन अज़ीमा, कि काश ए असहाबे हुसैनी, ये भी अजीब जुमला है, नहीं कहा ए मौला हुसैन आपके साथ होता तो, ये नहीं कहा, बल्कि क्या कहा, याद आए हुसैन का सलामुल्लाह अलैह, तो क्या कहो ए असहाबे हुसैनी, काश मैं भी आपके साथ होता तो मैं भी कामयाब हो जाता अपने आका पर जान को कुर्बान करके।
देखिए सैयद नाहिया के जुमले, इमाम सज्जाद सलाम अलैहि की शबे आशूर के जुमले, आप देखिए सब के सब क्या है, सब के सब मौला हुसैन पर अपने आप को कुर्बान करने के लिए बेताब है। फर्जंद जहरा हुज्जत खुदा पर कुर्बान होने के लिए बेताब है। बस आपने मुलाहिजा फरमाया, आपने मुलाहिजा फरमाया कि ये या लैतनी ना, आप ये ना सोचे क्या फायदा है, इसका फलसफा है जो अपने मकाम पर किसी और मौके पर। लेकिन इमाम तालीम दे रहे, क्या कह रहे इमाम, इमाम कह रहे तुम्हें ये कहने का क्या सवाब मिलेगा, क्या सवाब मिलेगा। हम सवाब को भी बहुत ही हकीर बना दिया हमने, हम चाहते हैं कि सवाब से मावरा कोई चीज होनी चाहिए। भाई सवाब इज इक्वल टू रिजवान खुदा, सवाब यानी रिजा इलाही के मावरा कोई शय नहीं है। ये सवाब को इतना तहकीर करना, सवाब को इतना हकीर बना देना, बाज़ुबत हमने मातबियों की ज़बानी सुना है, बाज़ुबत अमली वालों की ज़बानी, जो बिलखुसूस जो इरफानी किस्म के लोग होते हैं उनको ये सवाब हज़म नहीं होता। सवाब यानी क्या मतलब, अरे सवाब से बढ़कर और क्या बाकी रह जाता है, ये रिजा इलाही है, रिजवान इलाही है कि कुरान ये कह रहा है कि रिजा इलाही से बढ़कर कोई शय नहीं है, कोई शय नहीं है रिजा इलाही से बढ़कर। आप हर चीज की इंतहा रिजा इलाही है, अगर हत्ता आले मोहम्मद से मोहब्बत है तो रिजा इलाही हासिल है। बस तवज्जो करना तो क्या होगा, तुम्हें शोहदाए करबला का सवाब मिलेगा। अब यहां पे फलसफा नहीं लगाना है, जितना फलसफा हम लगा सकते हैं हमारी अकल इतनी है, उससे ज्यादा बेहतर जानने वाले इमाम रिज़ा अलैहि सलाम थे, इमाम सादिक अलैहि सलाम थे, उन्होंने कोई फलसफा बयान नहीं किया, यही जुमला का और स्टॉप खत्म। नहीं कहा इसका फलसफा ये है, यूं कहोगे तो यूं होगा, तुम अपने आप को जो है वो नहीं कहा। इसलिए मैं एक जुमले में तमाम बातों का जवाब दे दूं, तवज्जो कीजिएगा, हमारी मुश्किल क्या है, ना हम गिरिए को समझे, ना इंतजार के मफहूम को समझे, इंतजार की बात नहीं की मैंने लेकिन यहाँ पर शुमार कर रहा हूँ, ना हम गिरिए को समझे, ना इंतजार के मफहूम को समझे, ना या लैतनी को हम समझे। ये तीन पॉइंट्स, एक गिरिया, इंतजार, या लैतनी, ये मफहूम हमें नहीं समझ आए लिहाजा आप देखिएगा माशरे में तावीलात की जाती है। वजह क्या है, हम इस आये मवद्दत को नहीं समझे। कुल्ला असलकुम अले अजरन इल्लत मवद्दत फिल कुर्बान, चूंकि हमने आले मोहम्मद की मवद्दत को किसी खाते में नहीं रखा है, हमने का कोई फिजिकल फर्क दिखना चाहिए, कोई फिजिकली कोई चेंजेस दिखनी चाहिए तो हमें समझ में दीन आता है, हमने आले मोहम्मद की मोहब्बत को कुछ नहीं समझा। और ये तीनों जुमले याद रखिएगा, ये तीनों चीजें अपने बच्चों जवानों के लिए दे रहा हूं, जाके सोचिएगा, ये तीनों चीजें गिरिया, इंतजार का मफहूम, या लैतनी, इन तीनों में जो ती एक अहम तरीन चीज छुपी हुई है वो है आले मोहम्मद से मवद्दत, आले मोहम्मद से मवद्दत। बस तवज्जो की आपने, बस आपकी खिदमत में यहां तक बात अर्ज की कि कुरान की दो किस्म की आयत है, और आपकी खिदमत में यह बात बयान किया, एक जाहिरी कुरान है, जाहिर कुरान जो हमने आपकी खिदमत में अर्ज किया कि गैर मासूमीन के लिए जो कुरान है वो ये जाहिर कुरान है। एक ये कुरान फी किताब मकनून, फी किताब मकनून में एक कुरान है, जिस कुरान की हैसियत क्या है, जिस कुरान की स्ट्रेंथ क्या है, जिस कुरान की ताकत और कुदरत क्या है, لو انزلنا هذا القران على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله, कि अगर वो कुरान हकीकत के साथ, बातिन कुरान, कुरान अपनी हकीकत के साथ अगर पहाड़ पर अगर नाजिल हो जाए तो खशियत खुदा से टुकड़ा टुकड़ा हो जाएगा। तवज्जो किया आपने, यूं हकीकत कुरान है, ला यमसुहु, इस कुरान को कोई मस नहीं कर सकता है, कल आपकी खिदमत में अर्ज किया। अब तवज्जो कीजिएगा कि ये कुरान क्या है, कुरान की हैसियत, कुरान की स्ट्रेंथ क्या है, साथ इमाम इमाम मूसा रज़ा अलैहि सलातो वस्सलाम, साथ इमाम हज़रत मूसा बिन जाफर सलाम अलैहिम क्या इरशाद फरमाते, इरशाद फरमाते तवज्जो कीजिएगा,
जो मैंने गुज़िश्ता गुफ्तगू की रिवायत उस ताईद में लाना चाहता हूं मैं आगे जब मैं रिवायत लाना चाहता हूं। सातवें इमाम की खिदमत में एक शख्स आया, रावी बाफहम था, रावी समझदार था, जानता था, बहुत सारी हकीकतों से वाकिफ था। अब वो क्या हकीकत है वो आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। रावी सवाल करता है कि इन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी कुल लहू कि क्या नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि तमाम अंबिया के वारिस हैं? ये पहला सवाल। इमाम ने फरमाया ना, ये पहला सवाल। दूसरा सवाल, कन्विंस नहीं हुआ वो, दूसरा सवाल नहीं है, उसको दूसरे एंगल से सवाल कर रहा है। मिन आदम मिल्लतुल आदम इला अन यंतही नफ्सहु, देखिए पहला सवाल आ गया था, खत्म हो गया। अब दूसरा सवाल क्या पूछ रहे हैं? दूसरा सवाल कि क्या हजरत आदम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया हैं सबके वारिस थे? ताकि हां, रावी सवाल करता है। अभी देखिए, अब ये है उसकी फरासत, ये है उसकी मारिफत, तवज्जो करें। अभी तक क्या सवाल किया कि क्या नबी अकरम वारिस हैं, अंबिया हैं या नहीं है, वारिस अंबिया हैं या नहीं है? दो सवाल किए ना, पहला सवाल किया कि तमाम की तमाम अंबिया, फिर उसने दोबारा वजाहत से पूछा आदम से लेकर आप तक जितने भी अंबिया सबके वारिस है। इमाम ने कहा कि हाँ। इमाम ने उसकी सेटिस्फेक्शन के लिए एक और जुमला इजाफा किया, मा बअसल्लाहु नबिया इल्ला अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वाले आलम मिनहुम जमीअन। मैं अपने मफहूम में हदीस का तर्जुमा कर रहा हूं कि साथ इमाम क्या फरमाते कि कोई भी नबी मबूस नहीं हुआ, कोई भी नबी आदम से लेकर आखिर तक कोई नबी भी मबूस नहीं हुआ, और खत्मी मतलब सल्लल्लाहु अलैहि वाले तमाम 1,23,999 अंबिया से आलम थे। ये फकीर वाला आलम नहीं है, ये अंबिया का कंपैरिजन है। यहाँ पे फोकहा का कंपैरिजन होता है, कौन सा मुश्तहिद कौन से मुश्तहिद पर आलम है, ये फोकहा का, ये इल्मे ज़ाहिरी का आलम का कंपैरिजन है, वहां पर इल्मे वाकी और उलूमे इलाही का कंपैरिजन है। तो जो फरमाते हैं बस यहाँ पर रसूल फरमाते हैं साथी माफ़ मा बासलो नबिया। अच्छा, अब देखिए उसने क्या कनेक्ट किया, कनेक्ट किया उसके उसकी फहम पर वाकानदार देने का जी जाता है कि वो जानता है कि इल्म का क्या ताल्लुक है, इल्म का क्या असर है, उससे वो वाकिफ था। क्या असर है इल्म का? अगर जेकर आपकी खिदमत में बयान किया, मैंने कहा ना कि कल जो हमारी गुफ्तगू थी, ये जो रिवायत मैं आपकी खिदमत में बयान करने जा रहा हूं, कल के बयान का खुलासा है सातवें इमाम की ज़बानी। कल क्या बयान किया था? لو ان قرانا سير به الجبال او قطع به الارض او كلم به الموتى, کہ قران کی اسٹرینتھ کیا ہے؟ اس قران کی اسٹرینتھ یہ ہے کہ پہاڑ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ قران کی اسٹرینتھ کیا ہے؟ قران کی اسٹرینتھ یہ ہے کہ پلک جھپکنے میں طویل مسافتوں کو پلک جھپکنے میں طے کیا جا سکتا ہے, مردے کو زندہ کیا جا سکتا ہے, یہ قران کی اسٹرینتھ ہے۔ یہ صحابی ساتویں امام کا واقف تھا, معرفت رکھتا تھا, ابھی تک سوال کر رہا تھا وارث انبیاء۔ यहाँ पे एक जुमला वारिस अंबिया की सिलसिले में आपकी खिदमत में एक जुमला बयान करूंगा कि वारिस का मतलब क्या है, वारिस का मतलब क्या है, ये इंशाल्लाह आपकी खिदमत में इस रिवायत के इख्तिताम तक इंशाल्लाह अगर आज पहुंच गए तो आज बयान करूंगा, वरना कल आपकी खिदमत में बयान करूंगा। तवज्जो कीजिएगा, यहाँ तक अभी तक वारिस अंबिया के एतबार से साहिब सवाल कर रहा है। अब मजीद इत्मीनान के लिए देखिए क्या कनेक्शन दिया, कहा कि इन्ना ईसा इब्न मरियम युहयिल मौता, मुर्दे को जिंदा करते थे। अभी तो आप बारे से इल्म की बातें कर रहे थे, तवज्जो किया आपने, अभी तो इल्म की बातें हो रही थी, ये मुजज़े में कहां चले गए? ये है उसका फहम, जानता है कि जैसे जैसे इल्म बढ़ेगा, कौन सा इल्म, ये हमारा आपका किताबी इल्म नहीं, ये कुरान का जाहिरी इल्म नहीं, ये रिवायत है आले मोहम्मद जो जाहिर में है ये नहीं, बल्कि कुरान की हकीकत कि जिसको कहे मौलाना उसको जरा वाजे कीजिए कुरान की हकीकत को, ये वो ही वाजे कर सकता है जो अहले कुरान हो, जो अहले हकीकत हो। और याद रखिएगा, मुमकिन है आपको मालूम
معاشرے میں ایسے دعوے دار کوئی مل جائے کہ جو قرآن کی حقیقت کا دعوے دار ہو, لیکن یاد رکھیے گا سوائے راسخون فی العلم کے کوئی نہیں ہے, سوائے راسخون فی العلم کے کوئی نہیں ہے کہ جو اس قرآن کی حقیقت کو جانتا ہو. لہذا اب راوی سوال کرتا ہے, یہاں تک وارث انبیاء کا سوال کیا, اب اس کے بعد سوال کرتا ہے کیا کہ حضرت عیسیٰ تو مردے کو زندہ کرتے تھے, ان سلیمان ابن داؤد یو فہمو منطق الطیر, کہ وہ پرندوں کی گفتگو جانتے تھے, پرندے کی گفتگو سنتے تھے. امام نے کہا صدق تھا, بالکل صحیح کہا. اب امام فرماتے ٹھہر جاؤ, اب امام جواب دینا شروع کر رہے ہیں, امام جواب دینا شروع کر رہے ہیں, کیا فرماتے ہیں, درود پڑھتے محمد والے محمد پر, قرآن میں ہے نا کہ جب حضرت سلیمان نے حدود کو اپنے دربار میں نہیں پایا تو کیا کہا, ماری الحدود امکانہ من الغائبین, میں حدود کو نہیں دیکھ پا رہا ہوں, آیا میں نہیں دیکھ پا رہا یا غائب ہو گیا ہے. اب امام فرما رہے ہیں, توجہ کیجیے گا, یہ ہے باطن قرآن کا جاننے والا. امام فرماتے ہیں انما سلیمان غضب علیہ, کہ سلیمان حدود پہ غضبناک ہوئے, کیوں, پہلے غضب, غضب کی پہلے غضب بتا رہے ہیں قرآن کی ایک اور آیت کیا ہے. امام فرماتے ہیں کہ جناب سلیمان نے کیا کہا, قرآن کی آیت, قرآن کی آیت کیا کہی, لَأُعَذِّبَنَّهُ عَذَابًا شَدِيدًا أَوْ لَأُذَبِّحَنَّهُ أَوْ لَيَأْتِيَنِّي بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ, میں اس کو شدید عذاب کروں گا یا میں اسے ذبح کر دوں گا یا وہ کوئی بڑی خبر لے کر آئے. تخت بلقیس, یہ جو بلقیس ملکہ بلقیس کا قصہ ہے, یہ حدود ہی لے کر آیا تھا, یہ اسی وجہ سے حدود کی بچت ہو گئی تھی, اسی وجہ حدود کی بچت ہو گئی تھی. اب امام فلسفہ بیان کر رہے ہیں کہ آخر جناب سلیمان کو وہ اتنا سارا حکومت, اتنی بڑی حکومت تھی حضرت سلیمان کی, پرندے ان کی اطاعت میں, جن ان کی اطاعت میں, انسان ان کی اطاعت میں, شیاطین ان کی اطاعت میں, ہوا ان کی اطاعت میں, چونٹیاں ان کی اطاعت میں, یہ آخر حدود کا مسئلہ کیا تھا, کیوں حدود کا خیال آیا. تو امام فرماتے ہیں انما غضب علی حدود پر جناب سلیمان اس لیے غضب ناک ہوئے, کیوں, اس لیے کہ انہ یدلو علی الماء, کیونکہ جناب سلیمان ہوا میں پرواز کیا کرتے تھے, اب جو نیویگیٹر تھا وہ تھا حدود, حدود راستے بتاتا تھا. پھر امام فرماتے ہیں انما یعطی ما لم یعطی سلیمان, کہ خدا نے متعالی حدود کو وہ عطا کیا جو سلیمان کو عطا نہیں کیا, جناب سلیمان کو راستے نہیں پتا چلتے تھے اگر یہ ساری حکومت تھی. امام فرماتے ہیں کانت الریح والنمل والجن والانس والشیاطین تعین لہ, یہ سارے کے سارے موتی تھے, سارے کے سارے موتی تھے جناب سلیمان کے, لیکن حدود جانتا تھا, آسمانوں پر سیر کرتا تھا, تو اس کے پاس وہ نیویگیٹر تھا وہ جس کے ذریعے سے وہ راستیوں کو بتایا کرتا تھا جناب سلیمان کو, باوجود اس کی یہ حکومت تھی. اب اس کے بعد امام آگے چلتے ہیں, یہاں تک آنے کے بعد امام اسی آیت کی تلاوت کرتے ہیں. اب دیکھیں امام کنیکشن دے رہے ہیں, امام کنیکشن دے رہے ہیں, امام کیا فرماتے ہیں, امام فرماتے ہیں قرآن کی اس آیت کی ساتھ, امام قرآن کی اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں, لو ان قرآنا سیرت به الجبال او قطعت به الارض او کلم به الموتى, امام نے قرآن کی اس آیت کی جس کا ترجمہ آپ لوگ جانتے ہیں نا, اس آیت کا ترجمہ جانتے ہیں, امام نے اس آیت کی ترجمہ, اس آیت کی تلاوت کی, پھر امام فرماتے ہیں ورثنا هذا القرآن, خداوند متعالی اس قرآن کو ہمیں توریث کیا ہے, ہمیں میراث میں عطا کیا ہے. یہاں پر ایک جملہ کی شدت میں عرض کرنا چاہتا ہوں, کیا مطلب ورثہ, بھائی چند کچھ ایسا مال ہے جو بڑے بیٹے کو میراث میں ملتا ہے جس کو حبوا کہتے ہیں, مخصوص سے بڑے بیٹے کے لیے, اس میں سے ایک ہے قرآن, جو باپ کا قرآن ہے وہ کسی کو نہیں ملے گا. اب اگر یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو آج کے لیے, آج کے زمانے میں بڑے بیٹے کے لیے کوئی ارزش اور اس کی کوئی قیمت نہیں ہے, خوب اللہ یہ حال, لیکن قرآن بڑے بیٹے کو ملے گا. بڑے بیٹے کو کیا ملے گا, قرآن کس شکل میں ملے گا, میراث کی شکل میں ملے گا. یہ وہ میراث نہیں ہے جو آل محمد کو میراث مل رہی ہے, بھائی قرآن ہے نا, یہی تو قرآن ہے,
तवज्जो फरमा रहे, यही तो कुरान है। जो बड़े बेटे को कुरान की से क्या मिला, अगर कोई पूछेगा बड़े बेटे से कि तुम्हें ये कुरान कहां से मिला तो क्या कहेगा, मुझे मीराज में मिला। तो भाई आले मोहम्मद भी ये कहते हैं कि कुरान हमें मीराज में मिला, बड़ा बेटा भी ये कहते हैं कि कुरान हमें मीराज में मिला। फर्क देखना है तो इस तरह देख लो कि कौन पहाड़ को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर सकता है, कौन पलक झपकते में तवील मुसाफतों को तय कर सकता है। तो समझ में आया, जो बड़े बेटे को कुरान मिलता है वो ये जाहिरी कुरान है 6666 वाला, एक ही हकीकत है कुरान जिसको आले मोहम्मद कहते हैं कि हमें तौरीत में मिला, हमें मीराज में मिला। फिर इमाम फरमाते फइन्ना, बस हमारे पास है क्या, मातुयसिरा बिहिल जिबाल, हमारे पास है जिसके जरिए हम पहाड़ को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर सकते हैं। फइन्ना, हमारे पास वो ताकत है कि पलक झपकने में तवील मुसाफतों को तय कर सकते हैं, हमारे पास है। तवज्जो कीजिएगा, चार जुमले इमाम ने इरशाद फरमाए, कुरान में कितने जुमले, तीन जुमले, इमाम ने चार जुमले इरशाद फरमाए। फइन्ना, बस हमारे पास है कि जिसके जरिए से हम पहाड़ को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल कर सकते हैं, बस हमारे पास है कि तवील मुसाफतों को पलक झपकने में तय कर सकते हैं, बस हमारे पास है कि हम मुर्दे को जिंदा कर सकते हैं। और इसके बाद इमाम फरमाते हैं, और हमारे पास है जो सुलेमान के पास नहीं था, कि आसमानों पर रास्तों को जानते हैं। कोई शिया तो छोड़ दें, अगर हम
रिवायात मौजूद है कि अमीर उलमोमिन सलामुल्लाह ने गैब की खबर दी, और मशहूर मारूफ वाकया मौजूद है जनाबे इनका हबीब इब्न मसाइल और हजर इब्न अदी या हुजर हजर इब्न अदी हुजर इब्न अदी वाकया मौजूद है कि दोनों ने एक दूसरे की शहादत की खबर दी थी। चूंकि ये वो असहाब थे अमीर उलमोमिन के जो असरार से इल्मे, इसको कहते हैं इल्मे बनाया व मनाया, ये इल्मे बनाया और मनाया से वाकिफ थे जो इमाम के अमीर उलमोमिन के असहाब थे, जिसमें जनाब कुमैल का नाम आता है, जिसमें जनाब हुजर इब्न अदी का नाम आता है, जिसमें जनाब हबीब का नाम आता है। तो ये वो थे कि जो इल्मे बनाया और मनाया के जानने वाले थे। तो जो इमाम के शागिर्द थे, इमाम ने उनको इतना इल्मे गैब अता कर दिया, तो उनके इल्म का वाज़े है कुरान के रासिखुना फिल इल्म, रासिखुना फिल इल्म, तवज्जो कीजिएगा, रासिखुना फिल इल्म, इल्मे ज़ाहिर है इल्मे ग़ाइब है, मालूम है इल्मे ग़ाइब है, रासिखुना फिल इल्म जो जानते हैं कि जो आयत मुतशाबिह के बारे में जानते हैं वो क्या है, इल्मे ग़ाइब है, ग़ाइब है, यानी ग़ाइब किसको कहते हैं जो आम लोगों की निगाहों से ग़ाइब हो। लिहाजा बाज़ रिवायत में तवज्जो कीजिएगा, बस यहाँ पर अभी हमें एक रिवायत आपकी खिदमत बयान करना चाहता हूँ कि बाज़ रिवायतों से ऐसा लगता है कि आयमा ने डिनाई किया, आयमा ने मना किया कि हमारे पास इल्मे ग़ैब नहीं है, इल्मे ग़ैब नहीं है। अब किस तरह जमा करेंगे, ये रिवायत मोतबरा, ये रिवायत मोतबरा कि जिसमें इमाम इरशाद क्या फरमाते हैं, इमाम इस तरह इरशाद फरमाते हैं कि जब इमाम को इल्मे ग़ैब की निस्बत दी तो इमाम ने कहा कैसी निस्बत दी हमें, हम जो कुछ जानते हैं वो रसूल से इल्मे विरासतन हासिल किया है। बस इल्मे ग़ैब की डिनाई किया, यानी वो इल्मे ग़ैब जो खुदा का इल्मे ग़ैब है, खुदा का इल्मे ग़ैब और रसूल का इल्मे ग़ैब, आयमा के इल्मे ग़ैब में फर्क है। क्या फर्क है? खुदा का जो इल्मे ग़ैब है वो उसका ज़ाती है, किसी का अता करता नहीं है, किसी का दिया हुआ नहीं है, किसी ने अता नहीं किया, किसी ने बख्शा नहीं है। खुदा का इल्मे ग़ैब वो है इल्मे ग़ैब, लेकिन जब मोहम्मद और आले मोहम्मद को इल्म अता करने वाला खुदा की ज़ात है तो उसको इल्मे ग़ैब से ताबीर नहीं किया गया। एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। बाज़ रिवायतों में इल्मे ग़ैब को मना किया, वैला इल्मे ग़ैब जिस माना में हम और आप इल्मे ग़ैब समझते कतन बिला शक रिवायत मोतबर भी आ जाए, रिवायत मोतबर भी आ जाए, तो हम इन रिवायतों की यही तफसीर करेंगे जो आपकी खिदमत में बयान किया। क्यों? इसे कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं कि आयमा अथार समझे लिए इल्मे ग़ैब बिल्कुल मौजूद था। आपकी खिदमत में ये मिसालें दी कि आयमा ने अपने शागिर्दों को इल्मे ग़ैब अता किया था, इल्मे ग़ैब इस सेंस में, इबारत उखरा जिन रिवायतों में इल्म ग़ैब को डिनाई किया है वो इल्म ग़ैब है जो ज़ाती हो, अपना हो, किसी का अदा करना ना हो, और वो कौन है? सिर्फ खुदावंद मुताल की ज़ात, वो खुदावंद मुताल की ज़ात है। अब यहां पर इमाम क्या फरमाते हैं, अब तवज्जो करें, मा मिन ग़ाइबतिन, तवज्जो कीजिएगा, ये दलील है, ये रिवायत किस चीज की दलील है जो आपकी खिदमत में बयान करने जा रहा था, मा मिन ग़ाइबिन इल्ला मा मिन ग़ाइबिन फिस समाई वल अर्ज़ इल्ला फी किताबिन मुबीन। इमाम फरमाते जमीन और आसमान में जो कुछ ग़ाइब है खुदा ने कहां करार दिया है? किताबे मुबीन में। ये एक आयत की तिलावत की। दूसरी आयत की इमाम तिलावत करते हैं, वो औरसल किताब अल्लज़ीन इस्तफ़ैना मिन इबादिना, खुदा कह रहा है, तवज्जो करें, ये खुद कुरान बयान कर रहा है कि खुदा के कुछ ऐसे बंदे हैं जिनके पास इल्मे ग़ैब है, और ताबीर भी इस्तेमाल क्या की है कुरान ने, तवज्जो कीजिएगा, कुरान ने क्या ताबीर इस्तेमाल की है? ग़ैब की ताबीर इस्तेमाल की है, मा मिन ग़ाइबिन फिस समाए वल अर्ज़, जमीन और आसमान में कोई शय भी ग़ाइब नहीं है मगर खुदा ने मुताला उसको महफूज कर दिया है किताबे मुबीन में। ये एक आयत। दूसरी आयत इमाम तिलावत करते हैं, क्या तिलावत करते हैं? सुम्मा, तवज्जो कीजिएगा यहां पर जल्दी से, अब एक दुरूद पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। बस ये आयत तवज्जो की आपने, मा मिन ग़ाइबिन, जो भी मुझसे और आपसे ग़ाइब है जमीन और आसमान में, जमीन और आसमान में जो भी मुझसे आपसे ग़ाइब है खुदा ने इसको कहां महफूज किया है? किताबे मुबीन में। इमाम दूसरी आयत की तिलावत करते हैं, सुम्मा औरसनल किताब, सुम्मा औरसनल किताब
ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا, اور یہ کتاب جس کتاب میں ہم نے سارا کا سارا زمین و آسمان کے قائد کو رکھا ہے ہم نے اپنے بعض بندوں کو عطا کیا ہے. اور امام ارشاد فرماتے نحن الذين اصطفينا, ہم ہیں وہ جن کو خدا نے متعلق انتخاب کیا ہے. نحن الذين اصطفينا, ہم ہی ہیں وہ. پھر اس کے بعد فرماتے ثم ورثنا هذا الكتاب, ہمیں یہ کتاب توریث میں ملی ہے, ہمیں یہ کتاب میراث میں ملی ہے. یہ تبیان فی کل شے, جس میں ہر شے کو بیان کیا گیا, چاہے آپ کے سامنے حاضر ہو یا آپ کے سامنے غائب ہو. تو جو فرماتے ہیں بس یہ آیت, آئیے روایت آپ نے ملاحظہ فرمائی, یہ ساری امام علیہ السلام نے قرآن سے پروف کیا ہے, قرآن سے ثابت کیا ہے. قرآن سے ثابت کیا, کیا ثابت کیا؟ کہ سارا کا سارا علم ہمارے پاس موجود ہے. اور امام نے یہاں پر اگرچہ بہت دوسری روایت بیان کرتی ہے, بہت ساری روایت بیان کرتی ہے کہ جس میں واضح طور پر ایک روایت میں آپ کی خدمت میں بیان کی تھی, کون سی روایت؟ جس میں حضرت موسیٰ, حضرت عیسیٰ اور امیر المومنین سلام اللہ علیہ کے علم کے بارے میں امام نے کہا تھا کہ شیعہ کیا کہتے ہیں علی و حسن, علی و عیسیٰ و موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. تو اس شخص نے کیا کہا؟ اس شیعہ نے کہا کہ وہ لوگ اس کو, وہ تینوں کو مساوی سمجھتے ہیں. تو امام نے کیا, امام نے پروف کیا تھا, روایت یاد ہوگی لیکن میں تکرار کر رہا ہوں, آپ کے اشارے سے لگ رہا ہے کہ اسے لگ رہا ہے کہ آپ کو شاید وہ روایت یاد نہیں. اس وقت امام نے پروف کیا تھا, پہلے کیا بیان کیا کہ جو بھی رسول کے پاس ہے وہ علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہے. اور پھر امام نے کیا بیان کیا کہ حضرت نوح, حضرت موسیٰ کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے؟ کتبنا لہ فی الالواح من کل علم, کہ ہر علم میں سے بعض کو توریت میں خداوند متعال نے تحریر کر دیا. یہ حضرت موسیٰ کے علم کا حال تھا, اور رسول خدا کے علم کا حال کیا تھا؟ کہ نزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء, تبیانا لکل شیء. بس یہاں پر میں اپنی گفتگو کو خلاصہ کروں, دو جملے میں یاد رکھیے گا, اگر یہ بات ثابت ہو جائے مسلمانوں کے لیے, اور قرآن کی آیات ہے, یہ قرآن کی آیات ہے, قرآن کی آیات ہے, تو یاد رکھیے گا اگر کسی مسلمان کے لیے یہ بات ثابت ہو جائے, کیا بات ثابت ہو جائے؟ کہ سارا کا سارا علم راسخون فی العلم آل محمد و آل محمد علیہ السلام ہے, سارا کا سارا قرآن کا علم کس کے پاس ہے؟ محمد و آل محمد کے پاس ہے. اگر کسی مسلمان کے لیے یہ بات روشن ہو جائے, کسی مسلمان کے لیے یہ بات واضح ہو جائے, کسی مسلمان کے لیے یہ بات ثابت ہو جائے, اس کے لیے حق باقی نہیں رہتا کہ ولایت علی کو چھوڑ کر کسی اور کی ولایت کو حاصل کرے. کوئی نہ کہ مولانا آپ نے کیسی جھم لگا دی. اب میں جو اہل مدرسہ ہیں ان کے لیے ایک جملہ کہہ دوں, ذرا بھائی حضرت صاحب مضروب فصبت ولایت علی بن ابی طالب, ذرا بھائی حضرت صاحب مضروب پس ولایت علی ثابت ہو گئی. نہیں, اس طرح میں نے نہیں کیا ہے. یاد رکھیے گا چونکہ ولایت کا تعلق علم سے ہے. ولایت کا مطلب کیا ہے؟ ولایت کا مطلب ہے پیروی کرنا. کس کی پیروی کرنا؟ اس کی پیروی کرنا جو تمہیں ہدایت دینے والا ہے, جو تمہیں گمراہی سے بچانے والا ہے, یہ ہے ولایت کا معنی. کس کی پیروی کریں گے؟ آیا جو جاہل مطلق ہو, جو ساری زندگی وہ جملہ کہتا رہے جو میں نے پہلے کہا, یا وہ کہ جس کے پاس کل قرآن کا علم ہو, جو سلونی سلونی کا دعویٰ کرے؟ قرآن کی آیات بیان کر رہی ہے. کیا بیان کر رہی ہے؟ قرآن کی آیات بیان کر رہی ہے. میں خلاصہ کروں اگر آپ کی اپنی گزشتہ گفتگو کو, کہ قرآن کی آیات بیان کر رہی ہے کہ دو قسم کے قرآن ہیں. ایک ظاہری قرآن ہے جو آیات محکمات کے جس میں ہم سمجھ سکتے ہیں, اور اسے ماورا ہم کچھ نہیں سمجھ سکتے, اور ایک حقیقت قرآن ہے کہ لا یمسوہ الا المطہرون. لو ان قرآنا فیہ, لو ان قرآنا سیرت بہ الجبال او قطعت بہ الارض. ایک حقیقت قرآن ہے کہ جس کی وہ اسٹرینتھ ہے, وہ طاقت ہے جو آپ کے سطح میں بیان کیا, اور ایک وہ حقیقت قرآن ہے جس کی حقیقت کو, جس کے ادراک تک کوئی نہیں پہن سے پہنچ سکتا, مگر وہی پہنچ سکتا ہے جس کو آیت تطہیر میں طہارت حاصل ہوئی ہے. یہ قرآن کا کہنا ہے. کل میں نے
तफसील से आपकी खिदमत में ये बात साबित किया। बस सारा का सारा इल्म किसके पास है, तवज्जो कीजिएगा। बस याद रखिएगा, अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के लिए जरूरी नहीं है कि आप आए विलायत से तमस्सुक करें, जरूरी नहीं है कि आप किसी और आयत से तमस्सुक करें, जरूरी नहीं है कि आप मनकुल तो मौला फहाजा अली मौला से तमस्सुक करें, बल्कि अगर अली इब्न अबी तालिब के लिए अगर ये साबित कर दिया कि जो रसूल खुदा का इल्म था वो सारा का सारा इल्म अली इब्न अबी तालिब का था, अली की विलायत साबित हो जाएगी। जवान ये 10 मंजिल से खत्म होने से पहले ये सीख ले कि कैसे अली मा कुरान और कुरान मा अली से अली की विलायत साबित होती है। कैसे? इसलिए कुरान अली के साथ है, अली कुरान के साथ है। यहां पर ये दो दफ़तैन, दो जिल्दों के दरमियान जो कुरान है ये वो मुराद नहीं है, वरना बच्चे को जो तावीज बनाकर कुरान पहना दिया मरते दम तक उसके पास अगर कुरान मौजूद है तो रसूल उसके बारे में नहीं कहेंगे ये बच्चा कुरान के साथ है, कुरान इस बच्चे के साथ है, बल्कि मुराद क्या है? कुरान की हकीकत अली के साथ है, अली की हकीकत कुरान के साथ है। क्या मतलब है मुझे बताइए मुसलमानों, अली माल कुरान बल कुरान अली का क्या मतलब है? आया फकत आया मेरे अगर मोबाइल में अगर एक एप्लीकेशन है जिसमें कुरान मौजूद है तो ये कहा जाएगा कुरान के साथ हो, मैं कुरान के साथ हो, कुरान मेरे साथ है। ये कहना चाह रहा है रसूल कि अगर कोई आयत भी अगर मुझसे पूछी जाए तो कहा ठहरो मैं पहले सर्च कर लूं। आप कहें अच्छा जिसको हिफ्ज़े कुरान है तो क्या करेगा? हिफ्ज़े कुरान तो ज़ाहिर कुरान है, हकीकत कुरान तो नहीं है, वो हकीकत कुरान तो नहीं है। इसलिए मैं जुमला कहता हूँ हाफिज कुरान पहुंच जाए पहाड़ के किनारे, पहाड़ के सरहाने पहुंच जाए हाफिज कुरान, अव्वल से लेकर आखिर तक झूम झूम तक कुरान पढ़ता रहे, पत्थर का एक टुकड़ा भी अपनी जगह से हलकत नहीं करेगा। बस तवज्जो किया आपने कि अगर ये हदीस रसूल अली माल कुरान वल कुरान मा अली माल कुरान वल कुरान मा अली, और उसके बाद रसूल क्या फरमाते हैं तवज्जो कीजिएगा, इन्ना अली लम युखरिजुकुम मिनल हुदा वलम यदखुलुकुम मिनल ज़लाला। ये अमीरुल मोमिनीन का हाकिम नेशापुरी, हाकिम नेशापुरी सही सनद रिवायत अहले सुन्नत की, ये जुमला इरशाद फरमाते हैं हाकिम नेशापुरी कि रसूल फरमाते क्या फरमाते हैं, याद रखिएगा, मासूम किसे कहते हैं? मासूम किसे कहते हैं? मासूम यानी जहां कोई खता ना हो, मुजतहिद मासूम है नहीं। ये तो हमारी मजबूरी है कि हम गैबत के जमाने मुश्किल की तकलीफ करते हैं, ये मजबूरी है। और ये मेरा जुमला नहीं है, शेख मुर्तजा अंसारी का जुमला जो बारह आपने मेरी जबानी भी सुना होगा और बहुत सारे उलमा की जबानी सुना होगा। शेख मुर्तजा अंसारी क्या फरमाते हैं कि गैबत के जमाने में तकलीफ क्या है? हाँ, अगले मीठा की तरह है, मुर्दा गोश्त खाने की तरह है। जिस तरह मरता हुआ इंसान वाजिब हो जाता है कि मुर्दार खाए ताकि अपनी जान को बचाए, गैबत के जमाने में तकलीफ का मफहूम यही है। ये मजबूरी है, किसको कंडेम करेंगे, किसकी मजम्मत करेंगे? खुदा की नाउज में नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं, उन्होंने तो सारी जिंदगी इरशाद फरमाते रहे, सारी जिंदगी कहा ना मन को सिचुएशन टाइम ना हो कि तुम मुर्दा हो जाओ और मुर्दा खाना पड़ जाए, तो ना खुदा का कसूर, ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कसूर, ना अमीरुल मोमिनीन आयमा का कसूर। बस जिसका कसूर है वो तारीख में बयान कर दिया, अगर वो कसूर अगर तारीख में ना होता तो जमीन पर सिवाय हुज्जत खुदा की किसी की ताकत ना होती। तवज्जो किया, ये है लानत का मफहूम, लानत का मफहूम समझिए। क्या है लानत? लानत यानी जिसने खुदा की रहमत के लिए रहमत से इस तरह उम्मत को दूर कर दिया कि आज ये भटकते हुए नजर आ रहे हैं। वरना रसूल क्या इरशाद फरमा के कहते, रसूल इरशाद फरमा के कहते क्या कि इन्न अली लम युखरिजुकुम मिनल हुदा, अली तुम्हें हिदायत से खारिज नहीं करेगा और गुमराही में दाखिल नहीं करेगा, ये सिवाय हुज्जत खुदा के इमाम मासूम के कोई नहीं कर सकता है, कोई नहीं कर सकता है। ये कौन कह रहा है? हाकिम नेशापुरी।
किसी शिया ने रिवायत बयान की, हाकिम ने निशापुरी, शिया रिवायत क्या है, दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद चले वो शिया रिवायत, इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में बयान करूंगा कि शिया रिवायत में क्या बयान किया, और एक आयत कि इंशाल्लाह उस आयत की तफसील कल आपकी खिदमत में बयान करूंगा। आयत पढ़ देता हूँ आज कि आप लोग खुद इंशाल्लाह आखिर तक पहुंच जाएंगे कल आने वाली गुफ्तगू के बारे में। क्या कहा कुरान में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून वअ'तसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रुकू। ये आयत, इस आयत का ज़ुहूर क्या है, ये आयत क्या बयान करना चाह रही है, ये इंशाल्लाह कल आपकी खिदमत में बयान करूंगा। लेकिन आप तवज्जो करें, अब मुझे बताइए बैनका व बैनल्लाह जो आपकी खिदमत में हमने गुफ्तगू की कुरान के बारे में गुफ्तगू की, कल हम शायद थोड़ा मुमकिन है इस मौजू से हटकर एक रिवायत जो कई दिनों से मैं सुनाना चाह रहा था वो इंशाल्लाह रिवायत कर आपकी खिदमत बयान करूंगा। मौजू से बहुत ज्यादा मुंसलिक नहीं है लेकिन आले मोहम्मद की एक खास फजीलत की तरफ इशारा है जो बड़ी अहम फजीलत है, वो इंशाल्लाह बयान करूंगा और ये मतलब इस आयत को आपकी खिदमत में बयान करूंगा। क्या हुआ खुलासा, खुलासा ये हुआ कि आले मोहम्मद के पास है वो इल्म जो इंसानियत की हिदायत के लिए है। तो मुझे बताइए किसके दर पर जाएं हम, जिसके पास हिदायत का इल्म हो या जो हिदायत के इल्म का मोहताज हो। मेरे बच्चे और जवान, एक हवाला दे रहा हूं कुरान का, जाके उसका मुताला करें, बड़ी मुश्किल आयत है, बड़ी मुश्किल आयत है। अच्छा पढ़ा है हमने इस आयत के ज़ेल में और बहुत अहम बहुत अच्छी आयत रहती है कि ये आयत बयान करती है, ये आयत बयान करती है कि नहीं, इसका तर्जुमा भी नहीं कर सकता हूँ, बहुत ही मुश्किल आयत है, लेकिन खुलासा से बयान कर दूँ कि दो किस्म की हिदायतें हैं, दो किस्म की हिदायतें हैं, एक फर्स्ट हैंड हिदायत। शायद यहाँ पर मुझे एक मौका मिल जाए, तवज्जो कीजिएगा, शायद मुझे मौका मिल जाए कि उस आयत सूरह यूनुस की आयत नंबर 35-35 को मैं दो जुमले में शायद बयान कर दूँ, जो अभी तक गुफ्तगू की शायद उसकी मदद से दो जुमले बयान कर दूँ। हिदायत दो किस्मों की हिदायत है, एक लिबास दो किस्म के होते हैं ना, एक फर्स्ट हैंड लिबास, एक सेकेंड हैंड, इसी तरह बहुत सारी चीज़ें होती है फर्स्ट हैंड और सेकेंड हैंड। कुरान क्या कहता है, कुरान कहता है सूरह यूनुस की आयत नंबर 35 जाके पढ़ लीजिएगा कि दो किस्म की हिदायत है, एक फर्स्ट हैंड हिदायत है, एक सेकंड हैंड हिदायत है। फर्स्ट हैंड हिदायत किसे कहते हैं, फर्स्ट हैंड हिदायत उसको कहते हैं जो रसूल से जक्कन जक्का हिदायत और इल्म लेता है, वो जो हिदायत देता है वो है फर्स्ट हैंड हिदायत, और जो हम जैसे हिदायत पा लेते हैं जो दूसरों को हिदायत देते हैं इसको कहते हैं सेकंड हैंड हिदायत। और कुरान कहता है बताओ ए अहले इल्म ए अहले अक्ल व शऊर, बताओ आया फर्स्ट हैंड वालों से हिदायत लेना ये ज्यादा इंसान को नजात देने वाला है या सेकंड हैंड लोगों सेकंड हैंड हिदायत देने वाला है उससे जो वो इंसान नजात हासिल करेगा। बड़ी कुरान ने ललकारा है ये, तदब्बुर करें सूरह यूनुस हवाला दे दिया, सूरह यूनुस की आयत नंबर 35 आयत है, बस आपने मुलाहिजा फरमाया कि ये है आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम, आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम जो हर कदम कदम पर कदम कदम पर काम क्या है, सिर्फ और सिर्फ हिदायत देना, मकसद सिर्फ हिदायत देना है, चाहे जिंदा हो तो हिदायत पहुंचा रहे हैं, चाहे शहीद हो रहे हैं तो हिदायत दे रहे हैं। शहीद कैसी हिदायत देता है, अगर मौका मिला तो शायद आपकी खिदमत में कल रिवायत बयान करूंगा कि शहीद किस तरह हिदायत देता है, किसकी शहादत, आम शोहदा की बात नहीं कर रहा हूँ, मनमात आला हुब्बे आले मोहम्मद की बात नहीं कर रहा हूँ कि जो आले मोहम्मद की मोहब्बत में मर जाए वो शहीद हुआ करते हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि आले मोहम्मद का जो शहीद है चाहे जिंदा हो चाहे शहादत हो दोनों हालतों में वो उसका काम क्या है, सिर्फ और सिर्फ हिदायत देना। लिहाजा अब आयमा की जिंदगी में देखें तो आयमा की जिंदगी में मुख्तलिफ मराहिल नजर आते हैं, मुख्तलिफ मराहिल नजर आते हैं, हर मरहले में आयमा ने अपने अंदाज से हिदायत दी और वाकई करबला में असल आशूर से पहले की अपनी हिदायतें थी। क्या थी हिदायतें, कि किस तरह हुज्जत खुदा पर अपनी जान को कुर्बान करना है, हजरत जॉन से लेकर
अबू समामा से लेकर हबीब इब्ने मज़ाहिर से लेकर हजरत अली असगर तक किस तरह हुज्जत खुदा पर फिदाकारी करना है, और उसके बाद कि जो हिदायतें हैं जो आले मोहम्मद ने सब्र के जरिए से, कैसे मसाइल इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता है, इंसान सोच नहीं सकता है, कौन कौन सी मुसीबत पढ़े इंसान, किस मुसीबत को पढ़े। अगर हम असर आशूर तक की मुसीबत में सबसे छोटी मुसीबत देखते हैं तो अली असगर की मुसीबत है, और आशूर के बाद सबसे छोटी मुसीबत देखते हैं तो शहजादी सकीना की मुसीबत है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कहां से आगाज करूं, तो जुमले सुन लीजिए, जिंदा निशान का तस्किरा कर मेरी आखिरी मजलिस है, कल इंशाल्लाह की खिदमत में बयान करूंगा। लेकिन सकीना वो है जो अपने पापा से बड़ी मोहब्बत करती थी, जिसके लिए तारीख ने बहुत सारी मिसालें बयान की है, बहुत सारी मिसालें बयान की। एक मिसाल तो हमें शाम खरीबा की मिलती है ना, शाम खरीबा की मिलती है कि जब ज़ैनब उम्मे कुलसुम ने बच्चों को शुमार करना शुरू किया, गिनना शुरू किया, तो देखा हुसैन की निशानी गायब है। एक मरतबा ज़ैनब उम्मे कुलसुम एक मरतबा शहजादी ज़ैनब को ढूंढने निकली, आवाज देती जा रही है, एक मरतबा देखा कटी गर्दन पे लेटी हुई बच्ची सकीना, बेदार किया, उठाया, एक मरतबा शहजादी सकीना को लेकर आ रही है बीबिया, सड़क सवाल किया, बड़ा अजीब सवाल है, बेटा सकीना जब किसी को पहचाना जाता है ना, तो या तो लिबास के जरिए पहचाना जाता है या चेहरे के जरिए से पहचाना जाता है, अरे तुम्हारे बाबा का तो नसब रहा ना, लिबास भी छीन लिया गया। तो शहजादी सकीना कहती है फूफी अम्मा जब मैं करबला के मैदान में आई ना, अपने बाबा को पुकार रही थी, तो इस कटी गर्दन से आवाज है, इलैया बुनैया, इलैया बुनैया, आओ सकीना मेरे पास आ जाओ। बस आजाद आरो वहां पर शहजाद, वहां पर शहजादी सकीना के जरिए से मौला हुसैन ने मुझे और आपको एक पैगाम दिया, शियत माई शरीफ तुम आज भी फर्स कुरूनी, ए मेरे शियो ठंडा पानी पीने को मना नहीं करता, लेकिन जब ठंडा पानी पीना ना मेरी प्यास को याद कर लेना। उसके बाद अजीब जुमला का, ना अकबर की शहादत को याद किया, ना कासिम की शहादत को याद किया, ना अब्बास की शहादत को याद किया, बल्कि एक जुमला का, लैतकुम ए मेरे शियो, लैतकुम तुम मेरे, अगर ए मेरे शियो अगर तुम होते करबला के मैदान में तो देखते 6 महीने के असगर के लिए मैं किस तरह पानी का सवाल कर रहा था। हाय शहजादी सकीना को हुसैन भी बर्दाश्त ना कर सके, जुदाई बर्दाश्त ना कर सके, रात की तारीकी में हुसैन ने सकीना को बुलाया, और कभी मक्तल ने यह बयान किया कि हाय अभी हुसैन की शहादत की खबर नहीं आई, एक मरतबा बीबियां खैमों में बैठी हुई है, एक मरतबा सुलझना के हिनहिनाने की आवाज आई, ज़ैनब ने सकीना से मुखातब होकर कहा बेटा सकीना जाओ शायद तेरा बाबा आ गया। बस एक मरतबा सकीना खुशी खुशी बाहर निकली, अजीब तड़परा मंजर देखा, बाबा की सवारी तो आ गई, बाबा ना आए, एक मरतबा आगे बढ़ी, अपनी बाहों को सुलझना की गर्दन में डाल दिया, एक जुमला का या जवान सुखी आती हमको तेरा शाना, ए जवान ये बता दे, ए बाबा की सुलझना बता दे, सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दे, सकीना को सुकून मिल जाएगा, ये बता दे मेरे बाबा को पानी पिलाया। हाय सकीना अपने बाबा से कैसी मोहब्बत करती है, कैसी मोहब्बत करती है। मक्तल का जुमला अजीब जुमला है, अगर ये अहले मिंबर हजरत अली असगर की निस्बत ये पढ़ते हैं, लेकिन तारीख में जो मैंने पढ़ा वो ये पढ़ा कि एक मरतबा जब शामे करीबा खैमों में मुख्तसर सा पानी आया ना, मुख्तसर सा पानी आया, एक मरतबा शहजादी ज़ैनब ने सकीना को पानी दिया, कोजे में पानी दिया, जैसे ही सकीना ने कोजे में पानी लिया, एक मरतबा पानी दिया, 3 दिन की प्यासी थी लेकिन बाबा से ऐसी मोहब्बत थी, एक मतलब कोजे में पानी दिया, मक्तल की तरफ बढ़ना शुरू किया, शहजादी ज़ैनब ने कहा बेटा सकीना पानी क्यों नहीं पीती, कहा कि हाय मेरा बाबा जब मक्तल गया था प्यास आ गया था। बस असाधारो आखिरी रिवायत सुन लीजिए, दिल पर हाथ रखकर सुन लीजिए, हाय एक मरतबा शाम गरीबा कोहराम बर्पा हो गया, लेकिन शहजादी
आधी सकीना मगरिब का वक्त दाखिल हुआ, अपने बाबा के लिए मुसल्ला बिछाया, अपने बाबा के लिए मुसल्ला बिछाया। मुसल्ला बिछाने के बाद किनारे किनारे मुसल्ला बैठ गई। सकीना का तरीकेकार क्या था, बाबा की नमाज पढ़े शौक से देखा करती थी। बाबा सोहर असर की नमाज पढ़कर गया, मगरिब इशा की नमाज पढ़ेगा। एक मरतबा सकीना बैठे बैठे अपने बाबा का इंतजार कर रही, हाय शिमरे मलूर खेमे चलाते चलाते आखिर वो खेमे में आ गया जहाँ सकीना अपने बाबा का इंतजार कर रही। मासूम सकीना, मासूम सकीना, एक मरतबा शिविर को पहले देखा। एक मोटा जुमला का, ए आने वाले ये बता क्या तूने मेरा बाबा देखा। अजादारों सुनेंगे, बस एक मरतबा शिविर मरून हाथों को बुलंद करता है। जरा तसव्वुर में लाइए, कोई चार साल की बच्ची जो आपके खानदान में हो, आपके बच्चों की खुदा हिफाजत करे, आपकी बच्चियों की हिफाजत करे, लेकिन हाय हुसैन के बच्चों पर हमारे बच्चे कुर्बान। बस अजादारों शिविर मरून ने एक मरतबा हाथों को उठाया, खून से रुखसार हाथों को उठाया, सकीना के रुखसार पर तमाचे मारा। सकीना वाह मोहम्मद वाह अली, से आपने बोला सीना सब मोहिम कर रहे हैं तरकुन बारे ना इन आंसुओं को बाइसिम शफात करा गिरफ्तार बच्चों की तालीम, बच्चों की शादी, घरेलू मसाइल, मुंतजमीन, हाजिर मजलिस मोमिन मुनात, कुल मोमिन मुनात, खुदा का तमाम मोमिन मुनात की तमाम मुश्किल को दूर फरमा। जो मोमिन मुनात इस दुनिया से जा चुके हैं, तमाम मरहूम मोमिन मुनात, हाजिर मजलिस मोमिन मुनात के मरहूमिन, मुंतजमीन के मरहूमिन, कुल मरहूम मोमिन मुनात जो इस दुनिया से जा चुके हैं, खुदा का तमाम मरहूम मोमिन मुनात की मगफिरत फरमा, जवाहिर मासूम में जगह अता फरमा। खुदावंदा जो मोमिन मुनात हज ज़ियारत के मुश्ताक हैं, बिलखुसूस ज़ियारत सैयद शुहदा के, खुदा दीवार सदर मोहम्मद आले मोहम्मद की अज़मत का वास्ता तमाम मोमिन मुनात को अपने घर और बिलखुसूस ज़ियारत सैयद शुहदा और तमाम अदवात आलिया की ज़ियारत नसीब फरमा। खुदावंदा जो मोमिन मुनात बीमार हैं उन्हें सेहत आजिल और कामिल अता फरमा। खुदावंदा दीवार सदर मोहम्मद आले मोहम्मद का वास्ता अपनी आखिरी हुज्जत इमाम असर ज़मान सलामुल अलैह के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें उनके आवान और अंसार में करार फरमा, हमें ऐसा बना दे हमसे राजी और खुशनूद हो जाए। एक सूरह फातिहा की जमा से, एक सूरह फातिहा की जमा से मरहूम सज्जाद हुसैन रजब अली मुखी, मरहूम गुलाम अब्बास रजब अली मुखी, मरहूम हसन अली सलमान मस्कती, मरहूमा मुनीरा मेहती अली रहमतुल्ला, मरहूम शब्बीर हुसैन फरिश्ता पजवानी फैमिली के मरहूम अपने अपने मरहूमिन को याद करते हुए एक सूरह फातिहा।